जब मांगो तो अल्लाह से मांगो, जब मदद के लिए पुकारो तो अल्लाह को पुकारो। याद रख, सारी दुनिया तुझे नफ़ा देना चाहे तो जितना अल्लाह पहुँचाएगा नफ़ा उतना ही मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं। और सारी दुनिया तुम्हें नुकसान पहुँचाना चाहे, सिवाय उस नुकसान के तुम्हें कोई नुकसान पहुँच नहीं सकता जो अल्लाह ने तेरे लिए लिखा।